रामबाग के पास रेलवे ओवरब्रिज में वेल्डिंग के काम में लगे सिलेंडर में लगी आग। 20 मिनट से अधिक समय तक सिलेंडर में लगी रही आग, नहीं पहुंचा फायर ब्रिगेड। मौके पर फायर ब्रिगेड ना पहुंचने पर दरोगा, राहगीर और स्थानीय लोगों ने मिलकर आग पर पाया काबू। देश दुनिया की खबरों के लिए वर्ल्ड मीडिया टाइम्स न्यूज़